दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं किस जानवर का रिएक्शन टाइम सबसे ज्यादा रहता है? रिएक्शन टाइम का मतलब है किस चीज पर कितना जल्दी रिएक्ट कर सकता है। हमारे शरीर में हर एक अंग का रिएक्शन टाइम अलग अलग होता है, लेकिन एक साधारण इंसान का रिएक्शन टाइम 250 मिलीसेकंड के आसपास होता है और इससे भी तेज रिएक्शन टाइम होता है सांप का। ये बस 100 मिलीसेकंड के अंदर ही रिएक्ट कर सकता है। और एक सांप से भी ज्यादा रिएक्शन टाइम होता है एक कंगारू वाले चूहे का, और उससे भी ज्यादा रिएक्शन टाइम होता है एक बिल्ली का। और इस लिस्ट में सबसे ज्यादा तेज रिएक्शन टाइम है एक छोटी सी मक्खी का। इनका रिएक्शन टाइम बस 5 मिलीसेकंड के आसपास रहता है। सोचने पर तो लगता है कि इनको आसपास की चीजें बिल्कुल स्लो मोशन में दिखाई देती होगी। इसी वजह से मक्खियों को मारना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है।